बच्चों, आज हम यूकेजी क्लास का इंग्लिश सब्जेक्ट का ओ साउंड वर्ड्स पढ़ेंगे। फोनिक साउंड ऑफ ओ। फर्स्ट वन इज टॉप, T-O-P टॉप, T-O-P टॉप। L-O-G लॉग, L-O-G लॉग। P-O-T पॉट, P-O-T पॉट। B-O-X बॉक्स, B-O-X बॉक्स। D-O-T डॉट, D-O-T डॉट। सेकेंड वन इज मैच द राइमिंग वर्ड्स। हमें ये मिलते जुलते शब्द मिलान करने, मैच करने। C-O-T कॉट। अब हमें यहाँ पे ढूंढना है कि O-T साउंड किस में आ रहा है, इसमें आ रहा है P-O-T पॉट। M-O-P मॉप, H-O-P हॉप। D-O-G डॉग, L-O-G लॉग। C-R-O-P क्रॉप, D-R-O-P ड्रॉप। नेक्स्ट वन इज मैच CVC वर्ड्स विथ पिक्चर्स। ये A, E, I, O, U ये होते हैं वॉवल्स। ये वॉवल्स होते हैं और इन A to Z में इनको छोड़ के, इन 5 वॉवल्स को छोड़ के बाकी सब कॉन्सोनेंट होते हैं। तो कॉन्सोनेंट, वॉवल, कॉन्सोनेंट। ये कॉन्सोनेंट है आगे पीछे, बीच में वॉवल है। पहला है रॉड, R-O-D रॉड। तो हमें ये मैच करना है। ये है R-O-D रॉड, रॉड से मैच करेंगे, R-O-D रॉड। अब सेकंड है P-O-D पॉड। रॉड मीन्स लोहे की रॉड होती है ना, पॉड मीन्स फली, P-O-D पॉड। M-O-P मॉप, मॉप मीन्स पोछा, M-O-P मॉप। H-O-T हॉट, हॉट मीन्स गरम, H-O-T हॉट। और D-O-G डॉग, डॉग मीन्स कुत्ता। ये डॉग पे मैच हो गया। नेक्स्ट वन इज सर्कल द करेक्ट वर्ड। यहाँ पे हमें ये पिक्चर दी हुई है, हमें जो करेक्ट वर्ड है उस पे हमें सर्कल करना है। तो पहला हमारे है टू लिखा है, T-O, T-W-O, T-O-O। तो सही है T-W-O, टू। सेकेंड वन इज आउल, O-W-L आउल, D-O-L-L, W-O-O-L वूल, डॉल, आउल। तो सही है आउल। नेक्स्ट वन इज M-O-P मॉप, T-O-P टॉप, S-O-A-P सोप। तो ये है हमारा सोप, तो ये सोप वाला हमारा सही है। नेक्स्ट है C-O-C-K कॉक, L-O-C-K लॉक, M-O-C-K मॉक। तो सही वर्ड है L-O-C-K लॉक। नेक्स्ट पिक्चर है बुक, B-O-O-K बुक, T-O-O-K टुक, L-O-O-K लुक। तो राइट पिक्चर इज बुक, B-O-O-K बुक। नोज, N-O-Z-E नोज, N-O-A-S नोज, N-O-S-E नोज। तो करेक्ट वर्ड इज नोज, N-O-S-E नोज। नेक्स्ट वन इज राइट S फॉर शॉर्ट साउंड ऑफ O। यानी जिसमें शॉर्ट साउंड है O का, उसमें हमें S लिखना है। एंड L लिखना है लॉन्ग साउंड में, L यानी लॉन्ग साउंड, L का O का लॉन्ग साउंड में L लिखना है। तो पहला है H-O-P-E होप। तो होप है L लॉन्ग साउंड। H-O-P हॉप, हॉप है शॉर्ट साउंड। C-O-D कॉर्ड, कॉर्ड है शॉर्ट साउंड। C-O-D-E कोड, कोड है लॉन्ग साउंड। N-O-T नॉट, नॉट हो गया शॉर्ट साउंड। N-O-T-E नोट, नोट हो गया लॉन्ग साउंड। C-O-N-E कोन, कोन हो गया लॉन्ग साउंड। C-O-N कॉन हो गया शॉर्ट साउंड। नेक्स्ट वन इज फिलअप्स। इसमें हमें जो ब्लैंक्स हैं उनमें हमें फिल करना है। S-O-C-K सॉक, सॉक मीन्स मोजा। F-O-X फॉक्स मीन्स लोमड़ी। L-O-C-K लॉक, लॉक मीन्स ताला। M-O-P मॉप, मॉप मीन्स पोछा।
BOAT boat means now. DOLL doll means गुड़िया. GOAT goat means बकरी. SOAP soap means साबुन. नेक्स्ट वन इज रीड एंड राइट. ये OG है, OG साउंड. इसमें हमें न्यू लेटर्स जोड़ के न्यू वर्ड्स बनाने हैं. जैसे पहला है DOG डॉग, FOG फॉग, LOG लॉग. नेक्स्ट है OT, COT कॉट, DOT डॉट, POT पॉट. नेक्स्ट वन OD साउंड. COD कॉड, POD पॉड, ROD रॉड. नेक्स्ट वन इज अनस्क्रैम्बल द लेटर्स. पहला है लॉग की पिक्चर. तो यहाँ पे मैंने ये आगे पीछे करके लिखा हुआ है, आपको इसको सही स्पेलिंग लिखनी है. तो ये हो गया LOG लॉग. सेकेंड वन इज हॉट, HOT हॉट. ये हो गया रॉड की पिक्चर. तो ROD रॉड, ROD रॉड. ये है डॉट, DOT डॉट, DOT डॉट. और लास्ट है पॉट, POT पॉट. तो POT पॉट. मेरे प्यारे बच्चों, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब आवर चैनल and press the bell icon. Thanks for watching. Bye bye.